नमस्कार मंडळी, वेलकम बैक। तो आज है संडे एंड साथ ही में हो रही है रिमझिम बारिश। अ परफेक्ट डे फॉर हैविंग सम कांदा भजी, नहीं फॉर अनबॉक्सिंग। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इसकी तो देखते हैं हमारे पास क्या क्या है। यहाँ पे है हमारे पास ये क्ले जो कि फाइबर कैसल का है। कुछ आर्ट लाइन की पेंसिल्स, लेकिन स्टेडलर की थी। ये कुछ स्टेडलर की पेंसिल्स एंड कुछ आर्ट लाइन की। हम बात देखते हैं इसका क्या है। अभी हम सब सेपरेट करके रखते हैं पहले तो। ये है हमारे आर्ट सप्लाईज। अभी जरा डिटेल में बात करते हैं। यहाँ पे है कुछ ब्रश जो कि है उजल आर्ट। एक चारकोल स्टिक, कंप्रेस्ड चारकोल स्टिक, जो कैमलिन की तरफ से आता है। एंड एक स्टिक कुछ 20 रुपीज़ की आती है, सो अफोर्डेबल है। तो सबसे पहले अभी हमारे पास है ये पोस्टर कलर्स, जो कि ऑफकोर्स कैमल के हैं। ये तो येलो ऑकर, ये होगा एक अल्ट्रामरीन, एक ये क्रिम्सन और एक जो है ये ऑलिव ग्रीन। यहाँ पे 2 लिंसेड ऑलिव की बॉटल्स है जो 100 ml ईच, एंड यहाँ पे जो टर्पेंटाइन जो कि भी 100 ml ईच। यहाँ पे पोस्टर कलर्स लेकिन क्वांटिटी ज़्यादा है, 100 ml, थोड़े से कॉस्टली है लेकिन ठीक है। ये है वॉयलेट, ये है स्कारलेट, ये है क्रोम येलो, ये पोस्टर ग्रीन, ये है ऑरेंज, ये कोबाल्ट ब्लू, एंड ये आइवरी ब्लैक, सिर्फ पोस्टर ब्लैक। यहाँ पे कुछ एक्रेलिक की ट्यूब्स जो कि 40 ml ईच है। ये है स्कारलेट, कह सकते हो कि स्कारलेट मेरा फेवरेट कलर है। ये है स्कारलेट, ये अल्ट्रामरीन ब्लू, ये है माव कलर। ये शेड पहली बार यूज़ करने वाला हूँ, देखते हैं अगली वीडियो में कि कैसे रिजल्ट मिलता है इस कलर का। ये है ऑरेंज, ये है कैडमियम येलो, ये है सैप ग्रीन। फिर अभी हमारे पास है ये वाटर कलर ट्यूब्स, जो कि है 20 ml होंगे शायद से, हाँ 20 ml ईच। तो यहाँ पे है हमारे पास कई सारे शेड्स। सबसे पहले येलो की शेड सेलेक्ट करते हैं। ये है येलो, एप्पल्स येलो, ये येलो ऑकर,
ये है ब्रंट अम्बर। फिर हमारे पास है ये परमानेंट ऑरेंज, क्रिम्सन लेक, स्कारलेट लेक। फिर है हमारे पास फ्रेंच अल्ट्रामरीन, देन माव कलर, वॉयलेट कलर, और इसी के साथ है हमारे पास पाइनस ग्रे। फिर आते हैं हमारे ऑयल कलर्स के पास। तो अभी ऑयल कलर से थोड़े से कॉस्टली होती है एज यूजुअल, बट ये है हमारे पास क्रोम ऑरेंज, ये है कैडमियम येलो, ये है सबसे पहले तो हाँ ये है हमारे पास 40 ml का स्कारलेट लेक, ये है अल्ट्रामरीन ब्लू, और ये है ब्रंट अम्बर। तो ये 5 शेड्स है, ये मैंने 40 ml के लिए, क्योंकि इसका यूज़ ज़्यादा होता है। तो अभी हमारे पास है ये जो कि है 20 ml। हमारे पास है ये येलो ऑकर, ये फ्लैट वाइट। मेरे पास इसकी बड़ी ट्यूब भी है, इसलिए मैंने भी छोटा ही मंगाया। ये है कोबाल्ट ब्लू, माव कलर, ये है वर्मिलियन ब्लू, ये वन ऑफ द फेवरेट कलर है मेरा, और यह है सैप ग्रीन। और इसी के साथ मैंने मंगाया है वो है ये 2 पेपर टिप्स, यहाँ पे जो ये है 2 प्लास्टिक टिप्स। फिर है हमारे पास फेबर कैसल का एक इरेजर, खुलता कहाँ से फेबर कैसल के इरेजर्स मेरे ख्याल से तो बहुत अच्छे हैं एज़ कम्पेयर टू कैमलिन एंड अदर ब्रांड्स के। यहाँ पे है हमारे पास चारकोल स्टिक, मैं पहले बता चुका हूँ, कंप्रेस चारकोल। यहाँ पे है कुछ ब्रश, फ्लैट ब्रश है, कुछ राउंड ब्रशेस है, और अभी हमारे पास है ये सब पेंसिल। यहाँ पे हमारे पास है स्टेडलर की पेंसिल्स 2B, 4B, 6B, एंड बाकी की सब है वो है आर्ट लाइन्स की, कुछ है 4B, कुछ 8B, कुछ 6B रैंडमली। एंड इसी के साथ हमारे पास है 2 फैन ब्रश। एक ये है जो कि है कैमल का हॉग हेयर ब्रश, एंड दूसरा जो है वो है ये सैबल हेयर ब्रश, जो कि अरोरा की तरफ से, एंड वन ऑफ द फेवरेट ब्रश। इसको यूज़ करने के लिए मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ। अगली वीडियो में देखते हैं कि इसका रिजल्ट कैसे मिलता है या फिर क्या इसका ड्रॉबैक्स है, देखते हैं। तो ये थे कुछ आर्ट सप्लाईज जो मैंने लिए थे मरीन ड्राइव के बॉम्बे आर्ट स्टोर से, जो कि वन ऑफ द फेमस आर्ट स्टोर है मुंबई का। तो डेफिनेटली गो एंड चेक इट आउट। तो अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे कि इन सब कलर्स का रिजल्ट कैसे निकलता है, डेफिनेटली इन ब्रशेस का भी। तो वो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करो। तब तक के लिए आई एम वेदांत सवान, यू आर वॉचिंग मिस्टर रेडियो। पीस।